चच्चा ब्लूटूथ ने नया स्मार्ट फ्रिज लिया। रात 2 बजे फ्रिज खोला। फ्रिज बोला, दरवाजा बंद करें। चच्चा हैरान, तू फ्रिज है या मेरी बीवी? फ्रिज फिर बोला, दूध खत्म हो गया है। तभी पड़ोसी बबलू आया। फ्रिज बोला, और बबलू, कल तुम समोसा भी ले गए थे। बबलू भाग गया। सुबह चच्चा बोले, इस फ्रिज ने मेरी जिंदगी ठंडी कर दी, लेकिन मेरी इज्जत फ्रीज कर दी। लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि ऐसे फनी शॉट मिस ना करें।